के लिए। आपको कचरा काफी भी फेंकना नहीं नदी नाले में कचरा आपको घंटा तो करना है उसमें देना है वो भी गीला चोखा हंडिकारक यही अलग करके देना है जैसे मैडम ने बताया कि हमारी जो संस्था है कार्बनिक ठीक है तो वो संस्था जो है ये कचरा व्यवस्थापन जो है में अपने सिटी में पाली इनके साथ अभी काम कर रही है तो हम गए सात साल से गएरपाल काम करते अपनी जी छत संभाजनगर महानगर पालिका तो है तो कार्य संस्था है सद्यालय जो जुना कपड़ा नवीन आयुष्य तो उसके तहत आपके घर में जो भी फटेपुरा जे पण कपडे बटन नाहीये चाईन नाहीये जे कपडे आपण कुठेही उघड्यावर फेकून देतो जसं मी सरांना सांगितलंय की नदी ना नाल्यामध्ये उघड्यावर त्या कपड्यामध्ये काही केमिकल असतं ते जमिनीमध्ये जातं किंवा पाण्यामध्ये जातं तर त्यामध्ये जमीन आणि पाणी काय होतं प्रदूषित होतं तर कालांतराने आपल्याला येणारं पाणी हे काय राहील मग प्रदूषित राहील मग त्याने काय होईल आपले तो काय होत अलग अलग तरीके की बीमारियां होंगी जैसे आपने देखा होगा वायरल फीवर है अलग अलग बीमारी कोरोना जैसे अलग अलग भयंकर बीमारियां भी आ सकती है तो इसके लिए आप सबने ये अभियान जो है कचरा अलग करना कचरा कहीं भी नहीं देखना और अपना कपड़ा जो है घर में चुना पुराना कपड़ा वो आपको जमा करना है और दूसरी मेन बात कि जैसे कि हर स्कूल में सिटी में अभी अभियान शुरू किया है कि अपन हर बुधवार आपल्या घरातला जो काही आपण जुना कपडा जो जमा केलेला आहे ज्याला फक्त तो ओला झालेला नको त्याला तेलाचे तेला रक्ताचे वगैरे दाग लागलेले नको जास्त खराब असतात ज्यादा खराब आहे तो ओन नाही ठीक आहे जो जुना पुराणा कपडा लाना जो अच्छा आहे वो कपड़ा हर बुधवार को अपने स्कूल में आपने लेके आना है यहाँ पे आपके हर बच्चे का जो भी कपड़े लाएंगे उनका कलेक्शन इंडिविजुअली अलग से किया जाएगा आपके नाम से वो लिखा जाएगा आपने कितना के कपड़ा लाया है और इसकी पूरी डिटेल महापालिका का अपनी स्कूल है तो अपने तो कॉर्पोरेशन को उसकी डिटेल जाती है तो आपको ये अभियान अपने स्कूल में भी करना है ठीक तो है तो आपको समझ में दर बुधवारी आपण कपडा धोळे आपल्या शाळेमध्ये आणायचा आहे इथं त्याच कलेक्शन केलेलं आहे समजलं सर्वांना